अस्सलाम वालेकुम। तोशिबा लैपटॉप का चार्जर है। जैसे ही लैपटॉप चार्जिंग पे लगाते हैं तो लैपटॉप चार्ज नहीं होती, इसलिए इस चार्जर को ओपन किया है। तो इसके साथ दो एल्युमिनियम के कवर लगे हुए हैं, वो आपने निकाल लेने हैं। तो सर्किट में मैं आपको बता दूं कि चंद बेसिक कंपोनेंट हैं जो मेन सप्लाई के साथ लगे हुए होते हैं, तो उनको चेक करना लाजमी होता है, क्योंकि ज़्यादातर जो फॉल्ट आता है या कोई चीज़ ब्लास्ट होता है तो उनमें होता है। तो तकरीबन आगे जो सर्किट होता है वो ठीक होता है, उसमें कोई फॉल्ट नहीं आता। ब्लैक डब्बी है जिसमें फ्यूज़ लगा हुआ है, इसके साथ छोटा सा इंडक्टर है और इस इंडक्टर से आगे ब्रिज रेक्टिफायर है और मेन कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये चारों कंपोनेंट्स आपने लाजमी चेक करने हैं, क्योंकि ज़्यादातर फॉल्ट इनमें आता है। तो अभी ये हम चेक करेंगे कि मेन सप्लाई आ रही है कि नहीं सर्किट में, क्योंकि केबल का मसला भी हो सकता है। तो यहाँ पे ये मेन सप्लाई आ रही है हमारे पास। तो आगे जो है ना सर्किट में अब आउटपुट चेक करेंगे वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं। तो यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहा। अब ये ब्रेक चेक करेंगे कि ब्रेक में भी वोल्टेज नहीं आ रहे। तो यहाँ पे ये इंडक्टर लगा हुआ है, आप इंडक्टर को चेक करेंगे। आप इंडक्टर के एक कोयल में सप्लाई आ रहा है, आप दूसरे को चेक करेंगे तो यहाँ पे ये देखेंगे इंडक्टर के दूसरे कोयल में सप्लाई नहीं आ रही। तो इसमें जो है ना इंडक्टर का मसला है। आप इसको निकाल के इसको रीन्यू करेंगे और मुझे उम्मीद है कि इसको दोबारा लगाने से ये चार्जर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो इसको लगाने के बाद ही इस पे आउटपुट चेक करेंगे। अब इंडक्टर की कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो ये देखें कि ये ठीक है कोयल। अब ये जो दूसरा कोयल है इसको देखें तो ये इसमें OL आ रहा है, इसमें कोई कंटिन्यूटी नहीं है। मतलब है ये इंडक्टर में एक कोयल ब्रेक है, इसमें सप्लाई नहीं जा रही। तो अब इस इंडक्टर को निकालेंगे और इसको दोबारा बनाएंगे।